अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप तमाम लोग ठीक ठाक होंगे। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे खांसी से निजात के तरीके। स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। अगर आपको खांसी हो रही है तो थोड़े से बादाम पानी में भिगो दें और फिर जब बादाम अच्छी तरह भीग जाएं तो इनको पीस लें। पीसने के बाद जब इन बादामों का पाउडर बन जाए तो इस पाउडर में शहद और मक्खन मिलाकर रख लें और 10 से 12 दिन तक रोजाना 1 चमचा इसको खाएं। खांसी खत्म हो जाएगी। शदीद खांसी की सूरत में अलसी के बीज कूटकर 1 कप पानी में उबाल लें। जब पानी आधा कप रह जाए तो इसको छान लें। फिर इसमें थोड़ा सा शहद और कलौंजी के तेल के 2 से 3 कतरे शामिल करें। दिन में 3 बार 2-2 घूंट करके इस पानी को पिएं। इससे पुरानी से पुरानी खांसी को भी आराम आ जाएगा। अदरक का इस्तेमाल भी खांसी से निजात के लिए बहुत मुफीद है। इसके लिए 1 अदरक का छोटा सा टुकड़ा काट लें और इसको 1 कप पानी में उबाल लें। जब पानी आधा कप रह जाए तो इसमें थोड़ा सा गुड़ मिला लें। इस कहवे को पीने से गले का वरम और खांसी का खात्मा हो जाएगा। किसी जगह पर मुस्तकिल खांसना आपके लिए मुश्किल और शर्मिंदगी का बाइस बनता है। ऐसे में पुदीने का इस्तेमाल आपके लिए मददगार साबित हो सकता है। पुदीने में मेंथोल गले को साफ करने में मदद देता है। अगर आप पुदीने के कहवे में थोड़ा सा शहद और लीमू के चंद कतरे डालकर पी लें तो इस मुश्किल से निजात मिल सकती है। खांसी से छुटकारा हासिल करने के लिए एक और बहुत आसान तरीका ये भी है कि 1 कप दूध में 1 चुटकी हल्दी मिलाकर उबाल लें। जब दूध गर्म हो जाए तो इसमें थोड़ा सा शहद शामिल करके इसको पी लें। इससे गले की खुश्की दूर हो जाएगी जो कि अक्सर खांसी की वजह बनती है और 2 से 3 दिन इसके इस्तेमाल से खांसी से भी मुकम्मल निजात मिल जाएगी। धूल और मिट्टी की जगह पर ज्यादा देर तक मौजूद रहना भी खांसी की वजह बन सकता है। इसलिए घर में और अपने इर्द गिर्द सफाई का ख्याल रखें और खांसी की से फौरी निजात के लिए गर्म पानी के गरारे करना ना भूलें। रात को सोने से पहले 1 चमचा शहद में 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर डालकर खा लें। इसके इस्तेमाल से इंशाअल्लाह सुबह तक खांसी खत्म हो जाएगी। आई होप आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच।